जय जय सीताराम। पवन पुत हनुमान जी की जय। उमापति महादेव जी की जय। जय समस्त देवी देवताओं की जय। श्री रामायण जी की जय। जय सीताराम। सेन साहित तब मान मति रामा, बन उजारीपुर जारी सिया रामा। कसरे सट हनुमान कपि रामा, गयो जो तब सुत मारी सिया रामा। सीना समेत राम मान मत कर, अशुभ वन को उजाड़ कर, नगर को जला कर और तेरे पुत्र को मार कर जो लौट गए। क्यों रे दुष्ट वे हनुमान जी क्या बानर हैं। सुनो रावण परिहरि चतुराई, भजई न कृपा सिंधु रघुराई। जो खल भय श्री राम कर द्रोही, ब्रह्म रुद्र सक राखी न तोहि। अरे रावण, चतुराई छोड़कर सुन सुन। कृपा के समुद्र श्री रघुनाथ जी का तू भजन क्यों नहीं करता। अरे दुष्ट, यदि तू श्री राम जी का बैर हुआ तो तुझे ब्रह्म और रुद्र भी नहीं बचा सकेंगे। मूड वृथा जनि मर सिंगाला, राम प्यारे अस होई हाला। तब शरण करे कपिन के आंगे, परई दैनी राम सर लांगे। हे मूड व्यर्थ गाला मार, श्री राम जी से बैर छुटकर तेरा हाल होगा कि ऐसा हाल होगा कि तेरे सर समुद्र राम जी के बाण लिखती बाण रुके आंगे पृथ्वी पर पड़ेंगे। तब ते सर कुदम्ब सन नाना, खेलई बालु की चौगाना। जब समर को पई रघुनायक, छूटई अति कराल बहुत सायक। और वृषवान तेरे उन गेंदों के समान अनेकों सिरों से चौगना खेलेंगे। जब श्री रघुनाथ जी युद्ध में कोप करेंगे और उनके अत्यंत तीक्ष्ण बहुत से बाण छूटेंगे। तब की चलाई अस गाल तुम्हारा, अस विचार बुझ राम उदारा। सुनत बचन रावण पर जरा, जरत महानर जनुग्रत परा। तब क्या तेरा ऐसा गाल चलेगा। ऐसा विचार कर उदार श्री रामचंद्र जी को भज। अंगद के वे वचन सुनकर रावण बहुत अधिक जल उठा, मौन जलती हुई प्रचंड अग्नि में घी पड़ गया हो। कुंभकर्ण अस बंधु मम रामा, सुत प्रसिद्ध संकाली सिया रामा। मोर पराक्रम नहीं सुने रामा, जीतो चराचर झरि सिया रामा। वो बोला, अरे मूर्ख कुंभकर्ण, ऐसा मेरा भाई है, इंद्र का शत्रु सुप्रसिद्ध मेघनाथ मेरा पुत्र है। और मेरा पराक्रम तो तूने सुना ही नहीं कि मैंने संपूर्ण जड़ चेतन जगत को जीत लिया है। सन सखा मृग जोरी सहाय, बांधा सिंधु प्रभुताई। नागई खग अनेक बरीसा, सूर न होए ते सुनु सब कीसा। रे दुष्ट बानु की सहायता जोड़कर राम ने समुद्र बांध लिया, बस यही हुई उसकी प्रभुता है। समुद्र को तो अनेक पक्षी भी लांग सकते हैं, पर इससे वे कभी शूरवीर नहीं हो जाते। अरे मूर्ख बंदर सुन, मम भुज सागर खलब जल पूरा। जहाँ बड़े बहुस नर सूरा, कीस पयोधि अगध अपारा। को अस वीर जो पारई पारा। मेरा एक एक भुजा रूपी समुद्र बल रूपी जल से पूर्ण है, जिसमें बहुत से सूरवीर देवता और मनुष्य डूब चुके हैं। कौन ऐसा सूरवीर है जो इन मेरे अथाह और अपार भी समुद्रों का पार पा जाएगा। दिग्पालन में नीर भराबा, भुज भुज सुखल मोहि सुनाबा। जो पे समर सुबट तब नाना, पुनि पुनि गाई जासु गुण गाना। अरे दुष्ट, मैंने दिक्पालों तक से जल भरवाया और तू एक राजा का मुझे सुयश सुनाता है। यद्यपि तेरा मालिक जिसकी गुणगाथा तू बार बार कह रहा है, संग्राम में लड़ने वाला योद्धा है, तो वरिष्ठ पटवाई कहीं काजा। रिपुसन प्रीति करत नहीं लाजा, हरि गए जामत निरकुसम बाहु। पुनि सटे कहीं निज प्रभु सुनाहू। तो वह दूत किस लिए भेजता है, शत्रु से प्रीति करते उसे लाज नहीं आती। कैलाश का मथ मथने वाला भुजा, मेरी भुजाओं को देख फिर। अरे मूर्ख बानर, अपने मालिक की सराहना करना।
सूर्य कवन रावण सरस रामा, स्वर काटि जहि शीस सिया रामा। हरे अनल अति हर्ष बहु रामा, बाल सागे गौरी सिया रामा। रावण के समान सूरवीर कौन है जिसने अपने ही हाथों से सिर काट काट कर अत्यंत हर्ष के साथ प्रभु बहुत बार उन्हें अग्नि में होम दिया। गौरीपति स्वयं गौरीपति शिव जी इस बात के साक्षी हैं। जरत बिलो कहीं जवई कपाला, विविध के लखे अंगन भाला। नरते कर आपन बद बांची, हसौ जानी विदा गिरी आची। मस्तकों के जलते समय जब मैंने अपने ललाटों पर लिखे हुए विधाता के अक्षर देखे, तब मनुष्य के हाथों से अपनी मृत्यु होना बाझकर विधाता की वाणी अत सत्य जानकर मैं हंसा। सो सन समुझई त्रास नहीं मोरे, सिका बैरांची जरट मति भोरे। आन वीर सर सट मम आंगे, पुनि पुनि गाय सिलाज पति त्यांगे। इस बात को समझकर भी मेरे मन में डर नहीं है, क्योंकि मैं समझता हूँ कि बूढ़े ब्रह्मा ने बुद्धि भ्रम से ऐसा लिख दिया है। अरे मूर्ख, तू लज्जा और मर्यादा छोड़कर मेरे आगे बार बार दूसरी बीवी का बल कहता है। कह अंगद सजल जग माही, रावण ताहि समान को नाही। लाजवंत तब सहज स्वभाव, निज मुख निज गुण कहत न काऊ। अंगद ने कहा, अरे रावण, मैं तेरे समान लज्जावान जगत में कोई नहीं है। तर्कशीलता तो तेरा सहज स्वभाव ही है। तू अपने मुख से अपने गुण कभी नहीं कहता। सरहरु शैल कथा चितराई, ताते भारती सुतय काई। जो भुज बल राघो और गाली, जीतो साहस बाहु बली बाली। सिर काटने और कैलाश उठाने की कथा चित्त में चढ़ी हुई थी, इसी से तूने उसे 20 बार कहा। भुजाओं के उस बल को तो तूने हृदय में टाल रखा है, जिससे तूने सहज बाहु बली और बाली को जीता था। सुनु मंदमति तेहि, अब पूरा काटई की सोई सूरा। इंद्रा जाले काहू कयो न वीरा, कटई न कर सकल शरीरा। अरे मंदबुद्धि, सुन, अब बस कर। शरीर कटने से भी क्या कोई शूरवीर हो जाता है? इंद्रजाल रचने वाला को वीर नहीं कहा जाता, यद्यपि वह अपने ही हाथों से अपना सारा सिर काट डालता है। जा रही पतंग मोह बस रामा, बार पाई कर ब्रंद सिया रामा। तेना ही सुर कहा वही रामा, सुम जई देखु मति मंद सिया रामा। अरे मंद बुद्धि, समझ कर देख, पतंगे मोह बस आग में जल जाते हैं। गधों के झुंड बुझ लाद लाद कर चलते हैं, पर इस कारण वे सूर्य नहीं कहलाते। अब जन बढ़ावत खल कराहें, सुनु मम वचन मान परिहराहें। 10 मुख में न बेष्टि आयो, अस विचार रघुबीर पटायो। अरे दुष्ट, अब बतवाड़ मत कर, मेरा वचन सुन और अभिमान त्यागते। हे 10 मुख, दूत की तरह नहीं आया हूँ। सर्वरी रघुवीर ने ऐसा विचार कर मुझे भेजा है। बार बार यस काहि कृपाला, नहीं कर नहीं जसु बंधई सकाला। मन मौसम मुझे वचन प्रभु के रे, सको कठोर वचन सट तेरे। कृपालु श्री राम जी बार बार ऐसा कहते हैं कि श्यार के मानने से सिंह को यश नहीं मिलता। और उस मूर्ख, अरे मूर्ख, प्रभु के वचनों को मन में समझकर ही मैंने तेरे कठोर वचन सहे हैं। नाही न काई बुझ भजन तोरा, तय जीतो सीतई बर जोरा। जान्यो तब बल अधम सुरारी, सूरे हरि अनिगत परिनारी। अरे नहीं तो तेरे मोह तोड़कर मैं सीता जी को जबरदस्ती ले जाता। अरे अधम देवताओं के शत्रु, तेरा बल तो मैंने तभी जान लिया था, तब तूने सोने में पराई स्त्री को हल्लाया। तय निशाचर पति गर्भ होता, मैं रघुवीर सेवक कर दूता। जो ना राम अपमान डरहूं, तोरी देखत कौश को तो करहूं। तू राक्षसों का राजा और बड़ा अभिमानी है, परंतु मैं तो रघुवीर श्री रघुनाथ जी के सेवक का दूत हूँ। यदि मैं श्री राम जी के आप
अपमान से न डरूं तो तेरे देखते देखते ऐसा तमाशा करूंगी। तो ही पट गई वहीं से ने अति रामा, चौपट करई तब गाऊ सिया रामा। तब जुवतेन समेत सट रामा, जनक सुता ले जाऊ सिया रामा। तुझे जमीन पर पटक कर तेरी सेना का संहार कर और तेरे गांव को चौपट करके अरे मूर्ख तेरी युक्त स्त्रियों सहित जानकी जी को ले जाऊं। जो अस करो तत् पीना बढ़ाई, मुँहे बधे नहीं कछु मनुषाई। कौल काम बस कपन बमूटा, अति विद्र दरिद्र अजनी अति बूढ़ा। यद्यपि ऐसा करूं तो भी इसमें कोई बड़ाई नहीं है। मरे हुए को मारने से कुछ भी पुरुषत्व नहीं है। मार्गी कामी कंजूस अत्यंत मूढ़, अति दरिद्र बदनाम बहुत बूढ़ा। सदार और बस सतंग क्रोधी, विष्णु विमुख अच्युति संविरोधी। तासु पोषक नंदक अगखानी, जीवत सम 14 प्राणी। नित्य रोगी निरंतर क्रोध युक्त रहने वाला, भगवान विष्णु से विमुख, वेद और संतों का विरोधी, अपना ही शरीर का पोषण करने वाला, पराई निंदा करने वाला और पापी जान। यह 14 प्राणी जीते ही मुर्दे के समान हैं। अस बिचारी खल बंधौ न तोहि, अब जनि ऋष उपजई मोहि। सुनी सकोप कहानी सचर नाथा, अदम दस कही मीजत हाथा। अरे दुष्ट ऐसा विचार कर मैं तुझे नहीं मारता, अब तू मुझ में क्रोध पैदा न कर। अंगद के वचन सुनकर राक्षस रावण धातु से ओंठ कटाट कर क्रोधित होकर हाथ मलता हुआ बोला, रे कपि अधम मरन अब चाहे, छोटे बदन बात बड़ी काहे। कटु जल पई जड़ कपि बल जाके, बल प्रताप बुद्धि तेज न ताके। अरे नीच बंदर अब तू मर नहीं चाहता है, इसी से छोटे मुंह बड़ी बात कहता है। अरे मूर्ख बंदर, तू जिसके बल पर कड़वे वचन बक रहा है, उसमें बल प्रताप बुद्धि अथवा तेज कुछ भी नहीं है। असुगुन अमन जानित ही रामा, दीन पिता बन बस सिया रामा। तो दुख अरु जुगति बर रामा, पुनि निशितन मम त्रास सिया रामा। उसे गुणहीन और मानहीन समझकर ही तो पिता ने वनवास दे दिया उसे। एक तो वह दुख उस पर युक्ति का विरह, और फिर रात दिन मेरा डर बना रहता है। सियावर रामचंद्र जी की जय, पवन पुत्र हनुमान जी की जय, उमापति महादेव जी की जय, जय समस्त देवी देवताओं की जय, श्री रामायण जी की जय, जय श्री राम।